السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل رب زدني علما. اور آپ یہ دعا کیجئے، رب زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. ہمارا آج کا سبق ابتدائی قواعد الصرف، سبق نمبر دو، علم صرف. صرف، صرف سواد کے اوپر فتح، صرف را کے اوپر سکون. علم صرف لغوی معنی، لغوی معنی اور اصطلاحی تعریف یا اصطلاحی معنی. لغوی معنی، لغت کے اعتبار سے صرف کا لغوی معنی ہے پھیرنا یا تبدیل کرنا، کسی چیز کو پھیر دینا یا تبدیل کرنا، یہ صرف کا لغوی معنی ہے، مادے کا معنی ہے. اور اصطلاحی تعریف، صرف وہ علم ہے جس میں سیگے بنانے مثلا ضربہ بن گیا ہے، اب اسے الف لگا کر ضربہ کے آخر میں الف لگائیں تو بن جائے گا ضربہ، واو لگائیں ضربو، جس میں سیگے بنانے اور ان میں تغیر کرنے. تغیر یہ ہوتا ہے قوالا، واو کو الف بنا دیا بن جائے گا کالا، یہ تغیر ہو گیا ہے، تبدیلی. تغیر کا معنی تبدیلی کرنے کے قواعد و ضوابط. تو یہ ضربا سے ضربا کیسے بنا اور قوالا سے کالا کیسے بنا، یہ قواعد و ضوابط ہیں، بیان کیے جائیں، صرف میں بیان کیے جاتے ہیں. دو چیزوں کے قواعد، سیگے بنانے کے اور تغیر کے قواعد، سیکھے کے قواعد اور تغیر کے قواعد. اصطلاحی تعریف، صرف وہ علم ہے جس میں سیکھے بنانے اور ان میں تغیر یا کے اوپر پیش بولنی ہے، تغیر تبدیلی کرنے کے قواعد و ضوابط بیان کیے جائیں. موضوع کا مطلب کہ یہ صرف کس چیز میں بحث کرتی ہے. جیسے طب جو ہے، ڈاکٹری جو ہے، وہ انسان کے جسم کے متعلقہ بحث کرتی ہے، تو صرف کس بارے میں بحث کرتی ہے، اس کا موضوع کیا ہے. علم صرف کا موضوع اسم معرب اور فعل متصرف ہے. اسم کی دو قسمیں ہیں، معرب اور مبنی. تو یہ معرب ہے، یہ صرف کا موضوع ہے، جو مبنی ہے یہ صرف کا موضوع نہیں. ایسے فعل کی بھی دو قسمیں ہیں، فعل متصرف اور فعل غیر متصرف. متصرف وہ جس سے ماضی مضارع اور امر تینوں آئیں، اور غیر متصرف جیسے یہ تینوں نہ آئیں. جیسے مثلا اسا ہے، اب اس کا مضارع نہیں آتا، امر نہیں آتا، تو وہ غیر متصرف جس کے تینوں نہ آئیں، صرف ماضی آئے یا صرف مضارع آئے یا صرف امر آئے یا دو آئیں اور تیسرا نہ آئے، وہ ہوتا ہے غیر متصرف. آگے ان کی تفصیلات آپ کے سامنے آتی چلی جائیں گی. تو یہ دو چیزیں اس کا موضوع ہے. جو اسم معرب ہوتا ہے، مثلا زیدن، یہ معرب ہے.
या फिर जो है वो, हाँ जईदुन, उसकी जमा कैसे बननी है, तो वो जईदून ये सरफ बताएगी। और ऐसे ही फेल जो है उसकी मिसाल जराबा है, जराबा या जरेबो, जारेबुन, वो सारे आगे सीगे कैसे बनने हैं ये सरफ के कवायद से मालूम होगा। फ़ायदा, अरबी जबान के मुफरद अल्फाज का सही तलफ़ुज़ और उनमें गलती करने से महफूज, सही तलफ़ुज़ और गलती से महफूज। तो मुफरद अल्फाज जो सरफ होती है, मसलन अब सरफ ने बताना है ये जीम लाम सीन, तो जीम के ऊपर क्या बोलना है, जालासा, कोई कहे जालेसा, हम कहेंगे गलत क्योंकि सरफ ने हमें बताया। अब अद्दार इसको बोलना है, कोई इसको और पढ़े गलत, खालिद बोलना है, कोई खालद पढ़े गलत, ये सरफ बताएगी। फी सरफ नहीं बताएगी क्योंकि फी जो है वो मबनी है, तो इसे मोरब के बारे में बताती है सरफ। अच्छा, दूसरी बात हुई कि इनको जो जोड़ना है, अब ये इन लफ्ज़ों को, ये चार लफ्ज़ लिखे हुए हैं, ये बताती है नहव। कौन पहले बोलना है, फी पहले बोलना है, ज़्यादा सब पहले बोलना है, दार, खालिद। तो आमतौर पे कर्न होता है, पहले फेल होता है, फिर फाइल होता है, फिर जार होता है, और फिर मजरूर होता है। ये है नहव के उसूल। तो फेल के मुकाबले में जलासा ले आए, ठीक हुआ, और खालिद फाइल ले आए, और फी जार ले आए, और अद्दार ले आए, ये बताया है नाहव ने। गोया सरफ जो है वो एंटें तैयार करती है, अकाइयां तैयार करती है, एंटें तैयार करती है, और जो नाहव होती है उन एंटों को जोड़कर दीवार और इमारत बना देती है, इख्तिसार के साथ। आगे है हुक्म, इस इल्म का सीखना फर्जी किफाया है कि हर कौम में इतने अफराद ज़रूर होने चाहिए जो इसको सीखें और कौम की रहनुमाई किताब व सुन्नत के मसाइल अखज़ करने में से रहनुमाई कर सकें। अगर इतने अफराद नहीं हैं तो सारी कौम मुजरिम होगी। अभी हम आगे आते हैं, तो है कलिमा की तारीफ और तकसीम। कलिमा बामाना मुफरद लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं, बामाना मुफरद लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। बामाना मुफरद लफ्ज़, मुफरद माना एक, मसलन ये जईदुन है या कालामुन है, तो कालामुन बामाना भी है मुफरद भी है, और लफ्ज़ तो लफ्ज़ होता है जो भी बोला जाए, तो एक लफ्ज़ है और बामाना है, तो ये हो गया कलमा। जो लफ्ज़ एक हो बामाना हो तो वो होता है कलिमा। और इसकी तीन किस्में हैं, इसम फेल हरफ, इसम फेल हरफ। इसम वो कलिमा जो अपने माना खुद बताए और उसमें कोई जमाना ना पाया जाए, जैसे राजुलुन इल्मुन, इंसान अपने जुबान से जो लफ्ज़ निकालता है, लफ्ज़ इंसान की जुबान से निकला। अब इसकी दो सूरतें होंगी, या उसका कोई माना होगा या माना नहीं होगा, माना होगा या माना नहीं होगा। माना हो मसलन जो है, जैसे कहते हैं रोटी, और माना ना हो रोटी छोटी, रोटी छोटी खिला दो, रोटी वोटी, पानी तानी, तो ये पहला लफ्ज बामाना, दूसरा बेमाना। अब ये जो माना जिसका है, इसके आगे दो किस्में हैं, या वो एक लफ्ज़ होता है या कई होते हैं। जो इंसान की ज़ुबान से लफ्ज़ निकला, या वो एक होगा या कई होंगे, 5 मिनट की तकरीर वो भी तो लफ्ज़ ही होता है। लफ्ज़ जो भी इंसान की ज़ुबान से निकल रहे होते हैं वो अल्फाज होते हैं। एक है तो फिर भी लफ्ज़, 10-20 घंटे की तकरीर हो तो इंसान फिर भी लफ्ज़ बोल रहा होता है। अगर एक है तो फिर उसको कहते हैं कलीमा, और आगे उसकी तीन किस्में बन जाती हैं। वो जो एक है,
एक है, या तो उस का वो कलमा जो अपना मन खुद बताए, मन खुद बता रहा होगा और उसमें कुछ माना ना पाया जाए। तो इस इसम जो होता है, ये माना तो खुद बता रहा होता है लेकिन इसमें जमाना नहीं होता। माना बता रहा होता है लेकिन जमाना नहीं होता। जबकि फेल जो होता है वो अपना माना भी बता रहा होता है और उसमें जमाना भी होता है। तो फेल में दो चीजें होती हैं, माना और जमाना। इसम में जमाना नहीं होता। और जो हर्फ होता है जो अपना माना जुमले में वाकई हुए बगैर नहीं बताता, माना जो है वो जुमले में वाकई होगा तो माना बताएगा, जमाना भी उसमें नहीं होता। तो ये है हर्फ। इसम अपना माना अकेला ही बता देता है, मसलन जईदुन सबको मालूम है, कालामुन सबको मालूम है। फेल भी अकेला ही बता देता है, मसलन नासारा सबको मालूम है इसका माना क्या है, और जलासा सबको मालूम है। जो हर्फ होता है जब जुमले में आएगा तो फिर उसका माना वाजे होगा, अकेले का माना वाजे नहीं होगा। मसलन जो है वो फी है, फी है। अब फी का माना ये जब जुमले में आएगा तो वाजे होगा, वगर ना वाजे नहीं होगा। लेकिन आपके जहन में सवाल आ सकता है, जी हमें तो फी का माना आता है, फी का माना है मे। चलो ठीक है, आपसे हम फिर सवाल करते हैं। अब आप बताइए कि मे का मतलब क्या है। मे एक है कालामुन, तो कलम का आपका आपके सामने एक जिस्म नजर उसका आ रहा है, जिसामत है उसकी। जईदुन इसकी भी है, जालासा ये भी पूरा एक काम हो रहा है, ये भी हो रहा है। लेकिन मे का आखिर मतलब क्या हुआ? जब आप कहेंगे कि फिदारे घर में, अब मे का माना समझ आया। ऐसे ही ले लें अला, अला का माना आप कह सकते हैं जी ऊपर है, लेकिन ऊपर का मतलब कोई कहे ऊपर क्या, अगर वो इशारा कहेगा कि ऊपर तो फिर तो समझ आ जाएगा, यानी कहना चाहता है छत के ऊपर या सर के ऊपर। तो अगर वो वैसे कहता है ऊपर तो कोई समझ नहीं आएगी, लेकिन अगर कोई वैसे कहता है कालामुन तो समझ आ गई है, कलम एक जसामत उसके जेन में आ रही होती है। तो ये जो ऊपर आपको माना आया है, ये माना नहीं है, ये उसका दूसरी जुबान में उसका माना किया गया है। बाकी ऊपर का माना अब आप बताएं, ऊपर का माना क्या है? ऐसे ही मैं का माना क्या है? तो वो तब वाजे होगा जब जुमले में आएगा, वगरना वाजे नहीं होगा। तो ये होता है इसमें वो कलिमा जो अपना माना खुद बताए और इसमें कोई जमाना ना पाया जाए, अपना माना खुद बताए जमाना ना पाया जाए। जैसे रजुलुन इल्मुन फेल, वो कलिमा जो अपना माना खुद बताए और उसमें जमाना भी पाया जाए। दो चीजें होती हैं, नसारा उसने मदद की, अनसुर मदद करता या करेगा। हाल इस्तिकबाल, अनसुर तो एक मददगार, इस्तिकबाल। अब जो जमाने हैं वो तीन हैं। जमाना जो होता है जब आप तकल्लुम कर रहे हैं बात, उस वक्त होता है हाल, उससे पहले वाला होता है माजी, उसके बाद वाला होता है मुस्तकबिल। और जब इंसान किसी को कोई हुक्म देता है, मसलन अनसुर मदद कर, तो वो उस बात करने के बाद वाले जमाने में मदद करने का मुतालबा कर रहे होते हैं, गोया उसमें जमाना कौन सा हुआ, जमाना मुस्तकबिल। हर्फ वो कलिमा जो अपना माना जुमले में वाकई हुए बगैर ना बताए, जब जुमले में वाकई होगा तो फिर बताएगा, और इसमें तीनों जमानों में कोई जमाना भी ना पाया जाए। तो इसम में एक चीज होती है दूसरी नहीं होती, फेल में दोनों होती हैं, और हर्फ में पहली भी जब जुमले में आएगा तो होगी, दूसरी तो नहीं होती, वगरना पहली भी नहीं होगी। जुमले में आएगा तो माना वाजे होगा, वगरना माना वाजे नहीं होगा। इसम फेल और हर्फ तीनों की इकट्ठी मिसाल यूं भी बयान की जा सकती है। आ माना हामिदुन बिल्लाही, आ माना फेल, हामिदुन इसम, बा हर्फ, इसम फेल हर्फ, लफ्ज़ अल्लाह भी इसम है। आ इसमें आ माना फेल है, हामिद इसम है, बा हर्फ हर्फ जर है, और लफ्ज़ अल्लाह भी इसम है। जी तो सबक मुकम्मल हुआ।
आगे है सवालातो तदरीबात, और ये 8 सवाल हैं। ये आप ऊपर से देखकर खुद भी हल कर सकते हैं। इल्मे सर्फ की इस्तलाही तारीफ तो ऊपर से देखकर आप कर लीजिए। इल्मे सर्फ का मौजू ऊपर से देख ले। माना मुफरद लफ्ज़ को क्या कहते हैं? बामाना मुफरद लफ्ज़ क्या कहते हैं? कलिमा इसम की तारीफ वो भी दोहरा लें। इसम और फेल के दरमियान बुनियादी फ़र्क, तो इसम में जमाना नहीं होता, जमाना नहीं होता, जबकि फेल में जमाना होता है। ये है बुनियादी फ़र्क। सफेल और तीनों की इकट्ठी में कोई मिसाल ऊपर जो भी आपने पढ़ी, आमना हामिदुन बिल्लाह। इल्मे सर्फ में महारत हासिल करने का क्या फ़ायदा होगा? तो मुफरदात में गलती नहीं होगी। मुफरदात में गलती नहीं होगी। मुफरदात जो वाहिद अल्फाज हैं, मुफरद अल्फाज हैं, उनमें गलती नहीं होगी। तो उनको जोड़ कर फिर आगे वो नाहू का काम है, वो पूरी इमारत बना लेगी। अगर उनमें ही गलती हो तो इमारत क्या बननी है? ईंटें ही खराब हों तो दीवार क्या बननी है और बिल्डिंग क्या बननी है? मुनासिब लफ्ज़ से खाली जगह पुर करें। जो कलीमा अपना माना खुद बताए और उसमें कोई जमाना ना हो उसे इसम कहते हैं। बा माना मुफरद लफ्ज़ को मुफरद, मुफरद एक को बा माना मुफरद लफ्ज़ को कलीमा कहते हैं। इसके साथ ही हमारा सबक मुकम्मल हुआ। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाब अन्नार। اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته